अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज जिस टॉपिक पे वीडियो बनाई है मैंने वो है सीलिंग फ़ैन जो हमारे घरों में हर घर में तकरीबन होता है और 24-24 घंटे गर्मियों में ये चलता है। हम इसे बिल्कुल इजी लेते हैं लेकिन 4-5 पंखे भी घर में चलते हैं तो कम से कम भी अच्छा खासा बिल आ जाता है, अच्छा खासे यूनिट चल जाते हैं। हम लोगों को नहीं पता होता, फिर हम सोचते हैं कि हमारा बिल किस तरह आया और कैसे आया। तो इसी वाले से मैंने कहा चलो आप लोगों को बता दूं। हम इसे बिल्कुल इजी लेते हैं लेकिन 4-5 पंखे भी घर में चलते हैं तो कम से कम भी अच्छा खासा बिल आ जाता है, अच्छा खासे यूनिट चल जाते हैं। हम लोगों को नहीं पता होता, फिर हम सोचते हैं कि हमारा बिल किस तरह आया और कैसे आया। तो इसी वाले से मैंने कहा चलो आप लोगों को बता दूं। तो मैंने सोचा इस पे वीडियोस बनाऊं और आपको इसकी डिटेल मंथली बिल, यूनिट, वाट, ETC सारा कुछ इसके बारे में बताऊं ताकि आपको ये तो पता हो कि हमारे घरों में चलने वाला जो सीलिंग फ़ैन है अगर 24 घंटे चलता है तो कितने यूनिट लेता है। तो यूनिट जो है वो हर इलाके का अपने यूनिट प्राइस पे होती है। आप लोग अगर अपने यूनिट प्राइस पे मल्टीप्लाई करते हैं तो अपना बिल आप आराम से निकाल सकते हैं। तो इसी हवाले से मैंने बड़ी डिटेल में वीडियो बनाई है। मेहनत लगती है दोस्तों, मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दिया करें। ऐसी टेक्निकल वीडियोस रोज़मर्रा की मैं अपलोड करता रहता हूँ। तो दोस्तों टाइम ज़ाया किए बगैर वीडियो की तरफ आते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि ये एक सीलिंग फ़ैन है और इसको इस टाइम मैंने फुल स्पीड पे चलाया हुआ है और फुल स्पीड मैंने चला के चेक किया है कि कितने वाट लेता है, सारी कैलकुलेशन की। अभी फ़िलहाल मैंने आपको जो है इसे दिखाया है कि ये फुल स्पीड पे ये वाला जो फ़ैन है ये स्पीड चल रही है। तो दोस्तों ये मैंने बिल्कुल स्लो स्पीड कर दी है, ना होने के बराबर। तो ये 14 वाट पे इस टाइम चल रहा है, रनिंग 14 वाट पे चल रहा है। मैंने इसमें यूनिट प्राइस भी ऐड की है और यूनिट भी बताएंगे कि कितने इसने यूनिट लिए है, टोटल डिटेल आपको दूंगा। 43 व 40 पॉइंट यूनिट ऐड किया है और 14 वाट पे चल रहा है। हम इसे थोड़ी स्पीड बढ़ा देते हैं रेगुलेटर से, तो फिर हम देखते हैं कि इस कितने वाट पे इस टाइम चल रहा है। ये हमने स्पीड थोड़ी सी बढ़ाई है इसकी और इस टाइम जो है ये हमने स्पीड आपके सामने बढ़ा दी थोड़ी सी। इस टाइम ये 40 वाट पे चल रहा है, 45 वाट 40 वाट पे इस टाइम ये चल रहा है और इसने अभी तक कोई यूनिट नहीं लिया। और अब हम इसे थोड़ी सी और स्पीड मज़ीद तेज़ कर देते हैं। ये स्पीड तेज़ करने का मकसद सिर्फ ये है कि आपको इस बारे में इल्म हो कि रेगुलेटर से स्पीड कम ज़्यादा करते हैं तो कितने वाट तक जाता है। ये हमने स्पीड थोड़ी तेज़ की है इसकी फ़ैन की, आप देख सकते हैं। तो इस टाइम 66-67 वाट पे इस टाइम ये चल रहा है। 2 मिनट हो चुके हैं, 67-66 वाट पे चल रहा है। और अब हम इसकी फुल स्पीड करके दिखाएंगे और इसको फुल स्पीड पे चलाएंगे रनिंग पे, फिर इसका बिल कैलकुलेशन करेंगे। ये मैं अपनी तरफ से नहीं बताता, ये मीटर है, जो मीटर अपनी तरफ से जो मीटर की कैलकुलेशन है वो एग्जैक्ट कैलकुलेशन। अब ये मैंने फुल स्पीड कर दिया, आपके सामने है। ये रेगुलेटर है वो फुल कर दिया मैंने और अब आप देखेंगे ये जो है फुल स्पीड पे फ़ैन चल रहा है, आप देख सकते हैं। और अब 95 वाट पे 95.5 वाट पे चल रहा है। 2 मिनट हो चुके हैं। 0.04 पैसे इसने अभी लिए हैं, 1 रुपये भी पूरा नहीं लिया 2 मिनट में। 95-95 वाट पे ये चल रहा है और इसकी अब हम कैलकुलेशन करेंगे। ये 0.01 यूनिट इसने लिया अभी तक। 0.6 एम्पेयर पे चल रहा है। 95 वाट पे 95.5 वाट पे ये फ़ैन जो इस टाइम चल रहा है। 2.5 मिनट हो चुके हैं। अब ये 10 मिनट हो चुके हैं। 94 वाट ये ले रहा है और 0.013 यूनिट लिया है। 0.6 एम्पेयर पे चल रहा है। 95-95 वाट इस टाइम ये 94 वाट ये इस टाइम ले रहा है। 0.56 पैसे जो है इसने अभी चार्ज किया है। मैंने जो यूनिट प्राइस थी वो 40 रुपये ऐड की थी। अब हम देखते हैं कि ये 10 मिनट तकरीबन 11 मिनट चला है। अभी हमने लोड नहीं डाला हुआ, हमने मीटर निकाल लिया है तो 0 वाट आ रहा है। 0.014 इसने यूनिट लिया है और इसकी अब हम कैलकुलेशन करेंगे। जो सीलिंग फ़ैन है मंथली बिल का, सीलिंग फ़ैन अगर 95 वाट का होता है और 1 घंटे हम इसे चलाते हैं तो 0.080 यूनिट ये लेता है। मतलब 1 यूनिट भी नहीं लेता, आधा यूनिट भी नहीं लेता। डेली 24 घंटे हम चलाते हैं क्योंकि मोस्टली 24 घंटे हमारे घरों में ही चलता है। ये 0.080 को हम 24 घंटे पे मल्टीप्लाई करते हैं तो डेली का ये 24 घंटे का ये 1.92 यूनिट लेता है। तकरीबन 2 यूनिट डेली का लेता है अगर हम 24 घंटे चलाते हैं। इसी तरह मंथली यूनिट जो है
1.92 को हम मल्टीप्लाई करते हैं 30 दिन से तो 57.6 57.5 यूनिट इसने लिए है मंथली। ये एग्जैक्ट फिगर मैंने बताया, इसे कम या ज़्यादा नहीं हो सकता। अगर आपका जो फ़ैन है सीलिंग फ़ैन 90 वाट का भी हो सकता है, 96 वाट का भी हो सकता है, 100 वाट का भी हो सकता है। तो मोस्टली एवरेज जो है वो 95 वाट की मैंने रखी है और 95 वाट ही होता है। मैंने अभी आपको चेक करके दिखाया। इसका मंथली बिल जो हम कैलकुलेशन करते हैं 57.6 मल्टी 44 रुपये यूनिट है। आप अपने यूनिट से मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं कितना बिल आता है। तो टोटल बिल जो मेरे पास है 2534 रुपये बिल आता है। तो दोस्तों मेहनत लगती है, मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें, अपना ख्याल रखिएगा, लाइक कर दे। अगर कोई बात पूछनी है या आपको कोई डिमांड है किसी चीज़ की तो आप कमेंट्स में मुझे कह सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।